Hello friends, welcome to Abhipedia powered by Abhimanyu IAS. In this video, we are going to discuss the current affairs for Jammu and Kashmir for the first week of August 2021. तो आइए देखते हैं इस हफ्ते क्या कुछ important हुआ है जम्मू एंड कश्मीर में. The first important news is Jammu and Kashmir launches film policy to promote the Union Territory as shooting destination for local talents. तो कोई टाइम था व्हेन जम्मू एंड कश्मीर यूज्ड टू बी द प्रेफर्ड डेस्टिनेशन फॉर शूटिंग मूवीज एंड अदर टेलीविजन प्रोग्राम्स इन इंडिया, बट ड्यू टू मिलिटेंसी इन द 80s, 90s एंड इन द 21st सेंचुरी ऑल्सो इट हैज नॉट बीन फंक्शनिंग रियली वेल एज अ फिल्म डेस्टिनेशन. तो अब इसको दोबारा से रिवाइव करने के लिए ये स्कीम लॉन्च की गई है बाय द जम्मू एंड कश्मीर लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा. सो ही हैज लॉन्च्ड दिस न्यू फिल्म पॉलिसी which is for the overall growth of film industry in the region. इसमें एक film development council establish की गई है और जितने भी cinema halls बंद हो चुके हैं उनको revive किया जाएगा. So this overall step will have a huge impact on the economy of the UT. That will include more employment opportunities. That will have GDP, impact on GDP. And it will also promote the regional film industry, the Jammu and Kashmir ki film industry, which is almost dormant now. Use revive karne mein help milegi. And other than that, the culture of the place will also be spreading throughout the world. So ye ek bahut achhi baat hogi, because there is no dearth of scenic locations in Jammu and Kashmir and shooting locations. Marvelous shooting locations are there in the UT, but no film policy was there till now. So Bollywood stars Aamir Khan and filmmaker Rajkumar Hirani were present on the occasion. So the purpose is that Jammu and Kashmir should be established as the first choice of film shooting destination, jo ki pehle kabhi hua karta tha, but now it is not so. Iske liye Jammu and Kashmir Film Development Council set up ki jayegi and will be provided hands-on access to website for talent pool and all shooting destinations. So, एक वन स्टॉप सॉल्यूशन क्रिएट किया गया है जिससे कि जितनी भी शूटिंग लोकेशंस हैं जे एंड के में उन सबका एक डिस्क्रिप्शन डाली गई है और जितने भी वैली के टैलेंटेड लोग हैं जो फिल्म शूटिंग्स में हिस्सा लेना चाहते हैं उन सब की डिटेल्स भी वहाँ पर डाली जा सकती हैं सो दैट दे कैन बी एक्सेस्ड रेडिली. डिवेलपमेंट ऑफ शूटिंग लोकेल्स, इंफ्रास्ट्रक्चर फॉर फिल्म स्क्रीनिंग, फिल्म फेस्टिवल तक आने वाले टाइम में यहाँ कराया जा सकता है. रिवाइवल ऑफ क्लोज्ड सिनेमा हॉल्स, upgrading existing cinema halls, encouraging setting up of multiplexes and cinema halls, destination marketing, this is very important, destination marketing, organizing of Jammu and Kashmir Film Festival, and restoration and preservation of films from the region, yani ki jo regional films hain Jammu and Kashmir cinema ki, unhe bhi preserve karne mein aur unhe badhane mein fayda mil sakta hai. Government has set up a single window clearance mechanism taki procedural हैसल्स की वजह से यहाँ पर कोई प्रॉब्लम ना आए. सिंगल विंडो क्लियरेंस मैकेनिज्म हैज बीन सेटअप एंड अ होस्ट ऑफ अदर इंसेंटिव्स हैव बीन प्रोवाइडेड फॉर फिल्म मेकर्स जो कि यहाँ पर मूवीज शूट करना चाहते हैं. ये फिल्म पॉलिसी बहुत सारे एक्सपर्ट्स को कंसल्ट करने के बाद बनाई गई है एंड दिस विल गिव फिलिप टू द फिल्म टूरिज्म सेक्टर. फिल्म टूरिज्म मीन्स कि कुछ फिल्म की वजह से कोई एरिया इतना फेमस हो जाता है कि वहाँ पर टूरिज्म भी बढ़ जाता है एंड दिस इज स्पेशली इम्पॉर्टेंट सिंस due to COVID-19 the tourism is almost nil in the valley. Isse zyada employment opportunities hongi, so this is also true, right? Security point of view se koi bada concern nahi hai. The lieutenant governor has said ki 10.5 lakh se zyada log jo hain wo sirf July mein yahan par tourist jo hain wo aa chuke hain, so there is not of much of a security concern here. And as I told you, the era of 1960s and 70s was हिंदी फिल्म इंडस्ट्री एंड जे एंड के वर कॉम्प्लीमेंट्री टू ईच अदर. इतनी ज़्यादा यहाँ मूवीज की शूटिंग हो चुकी है 1960s और 70s में, बट आफ्टर मिलिटेंसी स्टार्टेड दिस ट्रेंड रिवर्स्ड. यहाँ पर बहुत सारे फिल्म स्टार्स जैसे कि राज कपूर, शमी कपूर, सो ऑल दिस बिग नेम्स हैव टेकन पार्ट इन शूटिंग्स हियर. सो द वर्ल्ड विल वंस अगेन सी एंड एक्सपीरियंस द सेम सिनेरियो आफ्टर डेकेड्स. इट इज गोइंग टू बी अ गुड थिंग. तो इकोनॉमी पे इसका ओवरलैप है, कल्चर पे इसका ओवरलैप है बहुत ज़्यादा.
कैसे यहाँ का कल्चर भी प्रमोट होगा, यहाँ की इकोनॉमी भी प्रमोट होगी. सो इट्स अ इम्पॉर्टेंट न्यूज. नेक्स्ट, नॉट अ वेरी प्लेजेंट न्यूज, अ बैड न्यूज इन फैक्ट. पेंसी लंगपा ग्लेशियर इन जंस्कार रीजन ऑफ लद्दाख इज रिट्रीटिंग. तो वाडिया इंस्टीट्यूट ऑफ हिमालयन जियोलॉजी या WIHG की एक स्टडी हुई है और फील्ड विजिट्स, फील्ड ऑब्जर्वेशन से ये पता चला है कि यहाँ का एक बहुत बड़ा ग्लेशियर है पेंसी लंगपा ग्लेशियर, जो कि धीरे धीरे रिट्रीट कर रहा है. सो रीसेंट स्टडी जो है उससे हमें पता चला है, इट इज़ डन बाय वाडिया इंस्टीट्यूट ऑफ हिमालयन जियोलॉजी विच इज़ बेस्ड इन देहरादून. देहरादून में ये इंस्टीट्यूट बेस्ड है. 4 साल में ये स्टडी की गई है. एंड वाई इज दिस हैपनिंग? ड्यू टू इंक्रीज इन टेम्परेचर एंड डिक्रीज इन प्रेसिपिटेशन ड्यूरिंग विंटर. इन दो कारणों की वजह से ये हो रहा है. और रिट्रीट किस रेट पे कर रहा है? 6.7 मीटर्स पर एनम, करीब करीब 7 मीटर्स हर साल ये जो ग्लेशियर है ये छोटा होता जा रहा है, रिट्रीट हो रहा है. एंड देयर इज अ सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस ऑफ डेब्री कवर ऑन द मास बैलेंस एंड रिट्रीट ऑफ द ग्लेशियर्स एंड पॉइंट. डेब्री यानी कि जो भी कचरा वगैरह होता है उसकी वजह से भी इस पर बहुत इम्पैक्ट आ रहा है, खासकर पे गर्मियों में. सो WIHG या वाडिया इंस्टीट्यूट ऑफ हिमालयन जियोलॉजी है क्या? इट इज एन ऑटोनमस इंस्टीट्यूट अंडर द डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. इसका मेन काम है टू स्टडी आस्पेक्ट्स ऑफ ग्लेशियोलॉजी सच एज ग्लेशियल हेल्थ मॉनिटरिंग, डायनामिक्स, डिस्चार्ज, पास्ट क्लाइमेटिक कंडीशंस, स्पेकुलेशन फॉर फ्यूचर क्लाइमेट चेंज एटसेट्रा. तो इन सबको स्टडी करना इसका मेन काम है. एंड ये मिनिस्ट्री ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अंडर आता है. सो दिस स्टडी वॉज कमीशन बाय मिनिस्ट्री ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी ताकि ग्लेशियल रिट्रीट के बारे में प्रॉपरली पता लगाया जा सके. तो इस स्टडी से ये भी पता चला है कि ड्यू टू कंटिन्यूस राइज इन एयर टेम्परेचर, जैसा कि पूरी दुनिया में ही हो रहा है, द मेल्टिंग वुड इंक्रीज. ये मेल्टिंग कम नहीं होने वाली, बढ़ने ही वाली है. कुछ ही दिन पहले हमने IPCC की रिपोर्ट देखी है, इंटर गवर्नमेंटल पैनल ऑन क्लाइमेट चेंज, जिसके अकॉर्डिंग जितना हमने 21st सेंचुरी के एंड का टारगेट रखा था फॉर इंक्रीज ऑफ ग्लोबल एमिशंस, वो हम 2030 तक ही पूरा कर लेंगे, विच इज़ अ वेरी अलार्मिंग सिचुएशन. तो इससे एक्सट्रीम वेदर पैटर्न्स जो हैं वो बनने के चांसेस हैं, और समर और विंटर पैटर्न्स भी इससे इन्फ्लुएंस होंगे. सो नॉट अ वेरी गुड थिंग, सैड रिमाइंडर ऑफ हाउ मच वी हैव एक्सप्लॉयटेड नेचर. और उसका असर लद्दाख में भी देखने को मिलेगा. नेक्स्ट, एन इशू ऑफ गवर्नेंस. लद्दाख वुमेन मीट लेफ्टिनेंट गवर्नर, सीक 33% कोटा. 33% कोटा किसमें? इन द लद्दाख ऑटोनोमस हिल डेवलपमेंट काउंसिल. तो दो ऑटोनोमस हिल डेवलपमेंट काउंसिल्स हैं LAHDC, एक है लेह में, एक है कारगिल में. इन दोनों में जो हिल डेवलपमेंट काउंसिल है इसमें 33% रिजर्वेशन की डिमांड की है वेमेन ने, बिलोंगिंग टू डिफरेंट रिलीजियस ग्रुप्स, चाहे वो बुद्धिस्ट हो, चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे वो क्रिश्चियन हो, सभी ने डिमांड की है कि हमें 33% रिजर्वेशन दी जाए. जैसे कि पूरे इंडिया में होता है कि जो पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस हैं और जो अर्बन लोकल बॉडीज हैं, अंडर द 73rd एंड 74th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स एक्ट, इसमें एटलीस्ट 33% रिजर्वेशन हैज बीन गिवन टू वुमेन. लेकिन क्योंकि ऑटोनोमस हिल डेवलपमेंट काउंसिल्स अलग से बनी हुई हैं आउट ऑफ द फ्रेमवर्क ऑफ 73rd एंड 74th अमेंडमेंट, तो यहाँ पर वो रूल अप्लाई नहीं होता. सो नाउ दे आर सीकिंग कि उन्हें भी रिप्रेजेंटेशन दी जाए. सो इन दिस कॉन्टेक्स्ट लद्दाख बुद्धिस्ट एसोसिएशन, अंजुमन इमामिया, अंजुमन मोइनुल इस्लाम एंड क्रिश्चियन एसोसिएशन, इन सभी ऑर्गेनाइजेशंस के जो विमेन हैं दे मेट द लेफ्टिनेंट गवर्नर एंड पुट फॉरवर्ड दिस डिमांड, विच इज अ फॉर्म ऑफ एफर्मेटिव एक्शन फॉर इम्प्रूविंग द रिप्रेजेंटेशन ऑफ विमेन इन दीज इलेक्टेड बॉडीज. इसके अलावा उन्होंने ये भी अर्ज किया लेफ्टिनेंट गवर्नर को दैट द प्रोसीजर फॉर अप्रूवल ऑफ बैंक लोन्स बी सिंप्लीफाइड टू एनकरेज वुमेन एंटरप्रेन्योर्स. तो बेसिकली जब से यहाँ पर ये UT बनी है अलग से, तब से यहाँ पर डेवलपमेंट के लिए बहुत सारी कोशिशें की जा रही हैं. एंड नाउ डिफरेंट प्रेशर ग्रुप्स एंड डिफरेंट पीपल आर आस्किंग फॉर देयर राइट्स एंड दे वॉन्ट टू ग्रो. तो यहाँ पर एंटरप्रेन्योरशिप होनी चाहिए, यहाँ पर पोलिटिकल रिप्रेजेंटेशन होनी चाहिए. सो ऑल दीज थिंग्स आर कमिंग फोर्थ, जो कि एक अच्छी बात है फॉर द ओवरऑल डेवलपमेंट ऑफ दिस रीजन. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज इस हफ्ते की,
जम्मू एंड कश्मीर से. इफ यू लाइक द वीडियो प्लीज सब्सक्राइब टू द चैनल एंड शेयर इट विद योर फ्रेंड्स. थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे.